Good morning, all of you. Welcome to the business studies class. So, in last video, we have seen the trading communities. We have studied about trading communities and the transportation system in the ancient times. And today we will see the major trade centers and major exports and imports. हम देखेंगे कि कौन हमारे मेजर एक्सपोर्ट्स एंड इंपोर्ट्स में हमारी क्या चीजें थी और मेजर ट्रेड सेंटर्स हमारे क्या क्या थे. So we will start. So please open your books and see the page number 14 of your first chapter, that is nature and purpose of business. So major trade centers were first पाटलिपुत्र, known as Patna today. पाटलिपुत्र जो कि आज पटना के नाम से जाना जाता है. It was not only a commercial town but also a major center for export of stones. पत्थरों का व्यापार यहीं से होता था. एक्सपोर्ट ये मेजर सेंटर था स्टोन्स को एक्सपोर्ट करने का, पत्थरों को एक्सपोर्ट करने का जो है मेजर सेंटर पाटलिपुत्र था और बहुत ही अहम कमर्शियल सेंटर भी था, टाउन भी था, जिसको आज हम पटना के नाम से जानते हैं. पेशावर, इट वाज एन इम्पोर्टेंट एक्सपोर्ट सेंटर फॉर वूल एंड फॉर इंपोर्ट ऑफ हॉर्स. मतलब पेशावर जो था, जो कि आज पाकिस्तान में है, यहाँ पे ये मेजर एक्सपोर्ट सेंटर था, इंपॉर्टेंट एक्सपोर्ट सेंटर था वूल के लिए. ऊन का यहाँ से एक्सपोर्ट होता था और इंपोर्ट यहाँ पे हॉर्सेस को इंपोर्ट किया जाता था. इट हैड ह्यूज कमर्शियल ट्रांजैक्शंस बिटवीन इंडिया, चाइना एंड रोम. और यहाँ से जो है कमर्शियल ट्रांजैक्शंस इसके किसके साथ थे? इंडिया के साथ. इट हैड ह्यूज कमर्शियल ट्रांजैक्शन बिटवीन इंडिया, चाइना एंड रोम. भारत, चीन और रोम के साथ इसी के थ्रू जो है एक ट्रेडिंग कनेक्शंस थे, commercial transactions. Taxila, it was a major center of land route between India and Central Asia. It was also a city of financial and commercial banks. It was a place of Buddhist center of learning. The famous Taxila University flourished here. तो टक्सीला मेजर सेंटर लैंड रूट का था बिटवीन इंडियन सेंट्रल एशिया की बात करें. इट वॉज ए सिटी ऑफ फाइनेंशियल एंड कमर्शियल बैंक्स. फाइनेंशियल और कमर्शियल बैंक्स की सिटी रहा है. और ये जो था ये प्लेस जानी जाती है टक्सीला यूनिवर्सिटी के वजह से. और ज़्यादातर यहाँ पे जो है इट वॉज ए प्लेस ऑफ बुद्धिस्ट सेंटर ऑफ लर्निंग. यहाँ पे बुद्धिस्ट सेंटर ऑफ लर्निंग जो था वो यही शहर था. और जो है यहाँ पे फेमस टक्सीला यूनिवर्सिटी वहीं पे शुरू हुई थी. इंद्रप्रस्थ, जिसको आज हम दिल्ली के नाम से जानते हैं. It was a commercial junction on Royal Road, where most routes leading to east, west, north and south converged. सारे रास्ते, चाहे वो ईस्ट को हो, चाहे नॉर्थ को हो, चाहे साउथ को हो, चाहे वेस्ट को हो, सारे रास्ते इस जगह से जाते थे. ठीक है, सब यहीं आके कन्वर्ज होते थे. तो ये मेजर जंक्शन था, कमर्शियल जंक्शन था रॉयल रोड का. ठीक है, तो इसलिए जो है इंद्रप्रस्थ, जिसको आज हम दिल्ली के नाम से जानते हैं, इट वॉज वेरी मच famous for its it was a commercial junction on Royal Road where most routes leading to east, west, south and north converged. मथुरा, it was an emporium of trade. मथुरा जो है एक ट्रेडिंग एम्पोरियम रहा है. Many routes from South India touched मथुरा and भरूच. भरूच वहीं क्या कहते हैं, वहीं का इलाका है. तो भरूच जो शायद गुजरात साइड में भरूच पड़ता है. और मथुरा तो साउथ इंडिया से जो है मथुरा और भरूच को जोड़ता हुआ ये बहुत बड़ा ट्रेडिंग एम्पोरियम था मथुरा जो है. वाराणसी, इट ग्रू ए मेजर सेंटर ऑफ टेक्सटाइल इंडस्ट्री एंड बिकेम फेमस फॉर ब्यूटीफुल गोल्ड, सिल्क क्लॉथ एंड सैंडलवुड वर्कमैनशिप. इट हैड लिंक विथ टक्सीला एंड भरूच. वाराणसी जो है वो मेजर सेंटर है टेक्सटाइल इंडस्ट्री का एंड जो है फेमस था अपने गोल्ड, सिल्क क्लॉथ के लिए और सैंडलवुड, चंदन की वर्कमैनशिप, मतलब चंदन की लकड़ी से जो कारीगरी होती थी उसके लिए फेमस था. और इसका लिंक जो है टक्सीला और भरूच के बीच में था. मिथिला, एस्टैब्लिश ट्रेडिंग कॉलोनीज इन साउथ चाइना स्पेशली इन यूनान. ठीक है, मिथिला नगरी जो थी, जहाँ से हम कहना चाहिए मिथिलेश और क्या कहते हैं, हम सीता जी की बात करते तो मिथिला नगरी से जो थी, मिथिला एस्टैब्लिश ट्रेडिंग कॉलोनीज इन साउथ चाइना से उसकी जो थी क्या कहते हैं ट्रेडिंग कॉलोनीज थी. और स्पेशली इन यूनान में जो है उज्जैन, अगाटे, कार्निलीन
lian, muslin, and mallow cloth were exported from Ujjain to different centers. Agate, कार्निलियन, मसलिन और मैलो क्लॉथ जो हैं वो एक्सपोर्ट किए जाते थे उज्जैन से डिफरेंट सेंटर्स पे. सूरत, टेक्सटाइल ऑफ सूरत वर फेमस फॉर देयर गोल्ड बॉर्डर. जरी का काम सूरत में जो है कहना चाहिए टेक्सटाइल बहुत फेमस था क्योंकि उनके किनारों पे जरी का काम होता था, गोल्ड वर्क होता था. सूरत हुंडीज वर ऑनर्ड इन फार ऑफ मार्केट्स ऑफ इजिप्ट एंड ईरान. हुंडीज, सूरत की हुंडीज जो हैं उनका ऑनर जो था वो फार ऑफ इजिप्ट और ईरान में भी था. मतलब क्रेडिट में जो ट्रेड चलती थी उसके थ्रू जो हुंडीज प्रिपेयर होती थी उनका ऑनर जो था, मतलब हुंडीज को वहां तक इनका फैला हुआ था, मतलब बिजनेस, वहां से भी पेमेंट वगैरह होता था. कांची, here Chinese used to come in foreign ships to purchase pearls, glass and raw stones and in return they sold gold and silk. कांची में जो है चाइनीज आते थे फॉरेन शिप से, किसके खरीद के लिए? मोतियों को खरीदने के लिए, शीशे को खरीदने के लिए और रॉ स्टोन्स को खरीदने के लिए, और बदले में वो हमको गोल्ड और सिल्क दिया करते थे. मदुरा, इट वॉज द कैपिटल ऑफ पांड्यास. इट अट्रैक्टेड फॉरेन मर्चेंट्स पर्टिकुलरली रोमन्स फॉर कैरिंग आउट ओवरसीज ट्रेड. तो पांड्यास के समय की ये जो है कैपिटल थी मदुरा जो है, और इसने बहुत सारे फॉरेन मर्चेंट्स को अट्रैक्ट किया, पर्टिकुलरली रोमन्स को, फॉर कैरिंग द ओवरसीज ट्रेड. Kaveri Patta, also known as Kaveri Pattanam, it was scientific in its construction as city provided loading, unloading and strong facilities for merchandise. It was a center of trade for perfumes, cosmetics, scents, silk, wool, cotton, corals, pearls, gold and precious stones. तो कावेरी पट्टम जो है वो बहुत ही बढ़िया, मतलब कहना चाहिए उसका साइंटिफिक तरीके से कंस्ट्रक्शन हुआ था उस सिटी का, जहाँ पे लोडिंग, अनलोडिंग, स्ट्रॉन्ग फैसिलिटीज थी मर्केंडाइज के लिए, और एक ट्रेड सेंटर था परफ्यूम्स के लिए, कॉस्मेटिक्स के लिए, सेंट्स जो इत्र वगैरह होता है, सिल्क के लिए, वूल, कोरल्स, कॉटन, पर्ल्स, गोल्ड एंड प्रेशियस स्टोन्स. ताम्रलिप्ति, it was one of the greatest port connected both by sea and land with west and far east. It was linked by road to Banaras and Taxila. ताम्रलिप्ति जो था बहुत बड़ा पोर्ट था, कनेक्टेड बोथ बाय सी एंड लैंड, जो कि समुद्र से भी और जमीन से भी जुड़ा हुआ था, और किसके साथ? विथ वेस्ट एंड फार ईस्ट. ठीक है, ईस्ट और वेस्ट से जुड़ा हुआ था. इट वाज लिंक्ड बाय रोड टू बनारस एंड टक्सीला. टक्सीला से बनारस तक का रास्ता जो था उससे जुड़ा हुआ था. मेजर एक्सपोर्ट्स एंड इंपोर्ट्स की बात करें, मेजर एक्सपोर्ट्स इंक्लूडेड स्पीशीज, वाटर स्पीशीज. ठीक है, स्पीशीज का मतलब जो भी हमारे कुछ जानवरों की स्पीशीज थी वो, वीट, शुगर, इंडिगो, ओपियम जिसको हम अफीम बोलते हैं, इंडिगो नील, सेसमी ऑयल तिल का तेल, कॉटन, ठीक है, पैरट्स, live animals and animal products like hides, spins, furs, horns, tortoise shells, pearls, sapphire, quartz, crystals, lapis lazuli, granites, turquoise and copper etc. ये सारी चीजें जो है हमारी मेजर एक्सपोर्ट्स में इंक्लूडेड थी. मेजर इंपोर्ट्स हम मंगाते क्या थे? हॉर्सेस, एनिमल प्रोडक्ट्स, चाइनीज सिल्क, फ्लेक्स लिनन, वाइन, गोल्ड, सिल्वर, टिन, कॉपर, लेड, रूबीज, कोरल, ग्लास, एम्बर एक्सेट्रा. ये चीजें हम बाहर से मंगाते थे. नाउ वी विल सी द पोजीशन ऑफ इंडियन सबकॉन्टिनेंट इन द वर्ल्ड इकोनॉमी. वर्ल्ड इकोनॉमी में इंडियन सबकॉन्टिनेंट की क्या पोजीशन थी? पोजीशन ऑफ इंडिया सबकॉन्टिनेंट. इंडियन सबकॉन्टिनेंट इन फॉरेन वर्ल्ड इकोनॉमी में हमारे इंडिया का कहाँ स्थान था? फ्रॉम 1 AD
अप टू 1991, वन अन्नो डोमिनी से 1991 तक। तो बिटवीन फर्स्ट एंड सेवेंथ सेंचुरीज इंडिया वॉज द लार्जेस्ट इकोनॉमी ऑफ द एंशिएंट एंड मेडिवल वर्ल्ड, कंट्रोलिंग अबाउट 1/3 एंड 1/4 ऑफ वर्ल्ड्स वेल्थ। मतलब भारत को इसलिए सोने की चिड़िया नहीं बोलते थे। भारत जो था फर्स्ट से सेवेंथ सेंचुरी तक जो था एंशिएंट और मेडिवल वर्ल्ड का लार्जेस्ट इकोनॉमी थी इंडिया, कंट्रोलिंग अबाउट 1/3 एंड 1/4 ऑफ वर्ल्ड्स वेल्थ। पूरी दुनिया की जो वेल्थ थी उसका 1/4 या 1/3 हिस्सा जो है हमारी इंडिया कंट्रोल करती थी। द कंट्री वॉज रिफर्ड एज स्वर्ण भूमि एंड स्वर्णदीप इन राइटिंग्स ऑफ मेनी ट्रेवलर। बहुत सारे ट्रेवलर्स इसको स्वर्ण भूमि, सोने की भूमि और स्वर्णद्वीप बोला है। ठीक है, सोने का दिया जैसे होता है स्वर्णद्वीप, मतलब इसलिए हम सोने की चिड़िया बोलते थे भारत को। द प्री कॉलोनियल पीरियड इन इंडिया, इंडियन हिस्ट्री वॉज एन एज ऑफ प्रोस्पेरिटी। प्री कॉलोनियल पीरियड मतलब ब्रिटिशर्स के इन्वेजन से पहले, आप बिफोर द इन्वेजन ऑफ ब्रिटिशर्स, उनके इन्वेजन से पहले हमारी इंडिया जो था प्री कॉलोनियल पीरियड में इंडियन हिस्ट्री की बात करें तो इट वाज एन एज ऑफ प्रॉस्पेरिटी ऑफ इंडियन इकोनॉमी एंड मेड द यूरोपियंस एम्बार्क ग्रेट वॉयज ऑफ डिस्कवरी। दे सून रियलाइज द रिवॉर्ड ऑफ ट्रेड इन एक्सचेंज ऑफ गोल्ड एंड सिल्वर। मतलब उन्होंने जो है यूरोपियंस के लिए इंडिया जो था वो एक वॉयज ऑफ डिस्कवरी था। ठीक है, ग्रेट वॉयज ऑफ डिस्कवरी। दे सून रियलाइज कि मतलब यहाँ से ट्रेड की जाए गोल्ड और सिल्वर के बदले में, तो इसलिए जो है फिर हम कॉलोनियल रूल हमारे ऊपर बाद में चला। डिस्पाइट ऑफ ग्रोइंग कमर्शियल सेक्टर, इंडिया वॉज फार बिहाइंड वेस्टर्न यूरोप इन टेक्नोलॉजी, इनोवेशन एंड आइडियाज। इट वॉज ड्यू टू, अब क्या है कि कमर्शियल सेक्टर के बढ़ने के बावजूद इंडिया जो था वेस्टर्न यूरोप में टेक्नोलॉजी से पिछड़ा हुआ था। ये क्यों था? इंक्रीजिंग कंट्रोल ऑफ ईस्ट इंडिया कंपनी कॉजिंग लैक ऑफ फ्रीडम। ईस्ट इंडिया कंपनी का कंट्रोल इंडिया पे बढ़ता चला गया, जिसकी वजह से हम फ्रीडम नहीं था हमको। नो अकरेंस ऑफ एग्रीकल्चर इन साइंटिफिक रेवोल्यूशन, कोई एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन नहीं हुआ, कोई साइंटिफिक रेवोल्यूशन नहीं हुआ, जिसकी वजह से हमारा एग्रीकल्चर और टेक्नोलॉजी बेहतर हो पाती। लिमिटेड रीच ऑफ एजुकेशन टू द मासेस, बहुत सारे लोगों तक हमारे वहां जो है कहना चाहिए एजुकेशन भी नहीं पहुंच पाती थी। ऑल दिस मेड इंडिया ए कंट्री विच वॉज प्रॉस्पेरस बट विद पीपल हु वर पुअर। मतलब इसकी वजह से इंडिया एक ऐसी कंट्री बन गया जो कि बहुत रिच था, लेकिन उसमें रहने वाली जनता बहुत पुअर थी। The British Empire began to take roots in India in the mid-18th century after the Battle of Plassey in 1757, which was fought in 1757 between the Nawab of Bengal, Siraj-ud-Daulah, and his French allies with the troops of Britishers. तो ये जो है लड़ाई जब हुई 1757 की लड़ाई जो थी, बैटल ऑफ प्लासी, बंगाल में हुआ था, सिराजुद्दौला उसके फ्रेंच एलीज और ब्रिटिश ट्रूप्स के बीच में। तो 18th सेंचुरी के बीच में जो है मिड 18th सेंचुरी में ब्रिटिश एम्पायर ने अपनी जो है जड़ें फैलाना यहाँ पे शुरू कर दिया था। द ईस्ट इंडिया कंपनी यूज रेवेन्यूज जनरेटेड बाय आवर प्रोविंसेस फॉर परचेजिंग रॉ मटेरियल, स्पाइसेस एंड गुड्स। दिस लेड टू द स्टॉप ऑफ इनफ्लो ऑफ फॉरेन एक्सचेंज। और जो था ब्रिटिशर्स क्या करते थे, जितना भी रेवेन्यू जनरेट होता था यहाँ से उसका वो यूज करते थे किसके लिए? अपने लिए रॉ मटेरियल, स्पाइसेस, गुड्स वगैरह खरीदने के लिए, जिसकी वजह से हमारे इंडिया में कोई भी फॉरेन एक्सचेंज नहीं आता था। ये सब आप जो है जब इंडियन इकोनॉमिक्स पढ़ेंगे नेक्स्ट ईयर तो उसमें आप ये सब पूरा डीपली पढ़ेंगे। दिस चेंज द कंडीशन ऑफ इंडियन इकोनॉमी फ्रॉम बीइंग एन एक्सपोर्टर ऑफ प्रोसेस्ड गुड्स टू एक्सपोर्टर ऑफ रॉ मटेरियल। और ब्रिटिशर्स ने क्या किया कि whatever they did only for the welfare of their own economy, that is Britain। सिर्फ उन्होंने अपने लिए ही सब कुछ किया, और जिसके वजह से इंडिया जो कि फेमस था प्रोसेस्ड गुड्स को बेचने के लिए, एक्सपोर्ट करने के लिए, यहाँ पे गुड्स को बनाकर बेचा जाता था, एक्सपोर्ट किया जाता था, लेकिन ब्रिटिशर्स ने इंडिया को क्या बना दिया? फ्रॉम द एक्सपोर्टर ऑफ प्रोसेस्ड गुड्स टू द एक्सपोर्टर ऑफ रॉ मटेरियल। ब्रिटिशर्स ने इसको एक्सपोर्टर ऑफ रॉ मटेरियल बना के रख दिया एंड मेजर इंपोर्टर ऑफ फिनिश्ड गुड्स and buyer of manufactured goods. India began to reindustrialize after independence. The process of rebuilding of economy started when India started centralized planning। 1950 में हमारा प्लानिंग कमीशन सेटअप हुआ, जिसको आज जनवरी 2015 में नाम बदल के नीति आयोग कर दिया। नीति का फुल फॉर्म होता है नेशनल इंस्टीट्यूट फॉर ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया। तो नीति आयोग में उसका नाम बदल दिया। पहले भी प्लानिंग कमीशन का हिंदी वर्ड देखे तो नीति आयोग ही होता है। और 1951 में 1 अप्रैल 1951 को हमारा पहला 5 ईयर प्लान
आया, जिसको इम्प्लीमेंट 1952 से हुआ वो इम्प्लीमेंटेशन। ड्यू इम्पोर्टेंस वाज गिवन टू एस्टैब्लिशमेंट ऑफ मॉडर्न टेक्नोलॉजिकल एंड साइंटिफिक इंस्टीट्यूशंस, स्पेस एंड न्यूक्लियर प्रोग्राम्स। तो हमने उसके बाद 1950 में प्लानिंग कमीशन सेटअप करने का उद्देश्य ही हमारा ये था कि इंडिया को हमें बेहतर बनाना है, बिकॉज द इकोनॉमी विच वी हैव इनहेरिटेड फ्रॉम ब्रिटिशर्स, जो हमें विरासत में ब्रिटिशर्स से कैसी इकोनॉमी मिली, विच वॉज टोटली बैकवर्ड, टोटली स्टैग्नेंट, पूरी तरीके से पिछड़ी हुई, पूरी तरीके से स्थिर, किसी भी तरीके का कोई साइन ऑफ, कहना चाहिए प्रोग्रेस की कोई साइन नहीं था, ग्रोथ का कोई साइन नहीं था। डिस्पाइट दीज एफर्ट्स इंडियन इकोनॉमी कुड नॉट डेवलप ए रैपिड पेस, मतलब इसके बाद भी प्लानिंग कमीशन के सेटअप होने के बाद भी, 5 ईयर प्लानिंग एरा स्टार्ट होने के बाद भी हमारे इंडिया में इतनी बेहतर तरीके से डेवलपमेंट नहीं हुआ, उस रैपिड पेस से नहीं हुआ, ड्यू टू लैक ऑफ कैपिटल फॉर्मेशन। कैपिटल फॉर्मेशन का मतलब होता है इन्वेस्टमेंट, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने के लिए कुछ नहीं थे, क्योंकि हमारी पॉलिसी ऐसी थी, इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन जो था 1956 का, वो पॉलिसी ऐसी बना दी थी कि ज्यादा से ज्यादा सब कुछ काम जो है वो गवर्नमेंट करेगी, प्राइवेट सेक्टर को अलाउ इतना ज्यादा नहीं थी चीजें। तो प्राइवेट सेक्टर को अलाउ नहीं थी, तो इसलिए इन्वेस्टमेंट ज्यादा होता नहीं था, क्योंकि वो लोग वही सोचते थे कि मार्केट तो डोमिनेटेड है, किससे, पब्लिक सेक्टर किससे, तो इसलिए जो है उन लोगों को कोई दिखता नहीं था कुछ, तो इसलिए वो लोग इन्वेस्टमेंट भी नहीं करते थे। राइज इन पॉपुलेशन, ह्यूज एक्सपेंडिचर ऑन डिफेंस एंड इनएडिक्वेट इंफ्रास्ट्रक्चर, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं था, हमारा पॉपुलेशन धीरे धीरे बढ़ रही थी और डिफेंस पे हमारा ज्यादा खर्चा हो रहा था, इसलिए इन्वेस्टमेंट जो था नहीं था, इसलिए हम थोड़े पिछड़ गए। एज अ रिजल्ट इंडिया रिलाइड हैवीली ऑन बोरोइंग्स फ्रॉम फॉरेन सोर्सेज, और इसी वजह से हमें जो है फॉरेन सोर्सेज पे डिपेंड रहना पड़ता था पैसों के लिए। एंड फाइनली अग्री टू इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन, और जो गवर्नमेंट का रूल था, गवर्नमेंट ने डोमिनेट कर रखा था पूरे इंडियन इकोनॉमी को, यहाँ लाइसेंस चलता था, कोटा परमिट्स वगैरह चलता था। फाइनली 1991 में इंडिया को क्या कर दिया गया, लिबरलाइज कर दिया गया, प्राइवेटाइज कर दिया गया, और उसके बाद जो कई सारी चीजों को प्राइवेटाइजेशन हुआ, लिबरलाइजेशन हुआ, मतलब लिबरल कर दी चीजें, और ग्लोबलाइजेशन हुआ, मतलब हमने फॉरेन कंट्रीज के साथ इंटीग्रेशन किया, उनके साथ हाथ मिलाया। इंडियन इकोनॉमी इज वन ऑफ द फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमीज इन द वर्ल्ड, आज जो है भारत की इकोनॉमी जो है सबसे तेजी से बढ़ने वाली इकोनॉमी है। राइजिंग इनकम, सेविंग्स, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज, इंक्रीज डोमेस्टिक कंजम्पशन एंड यंगर पॉपुलेशन इंश्योर्स ग्रोथ फॉर डिकेड टू कम, मतलब क्या है कि राइजिंग इनकम, लोगों की इनकम बढ़ रही है, लोगों में सेविंग्स करने का भाव बढ़ रहा है, इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं लोग, और इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज लोगों को मिल रही हैं, तो इन्वेस्टमेंट करने के लिए, और डोमेस्टिक कंजम्पशन चीजों का बढ़ रहा है, और यंगर पॉपुलेशन जो है वो ग्रोथ को बहुत आगे तक ले जाने के लिए लगी हुई है। The high growth sectors have been identified which are likely to grow at rapid pace world over. हाई ग्रोथ सेक्टर्स जो है वो आइडेंटिफाई कर लिए गए हैं कि कौन कौन से सेक्टर में हमने ज्यादा ग्रोथ देखी है और जिसको हमें और तेजी से ग्रो करवाना है पूरे विश्व में सबसे आगे। The recent initiatives of government such as Make in India, Skill India, Digital India, and roll out of foreign trade policy FTB 2015 to 20 is expected to help economy in terms of exports and imports and trade balance. तो क्या है, भारत में कई सारे इनिशिएटिव गवर्नमेंट ने उठाए हैं, जैसे मेक इन इंडिया प्रोग्राम, स्किल इंडिया, कौशल भारत और डिजिटल इंडिया, रोल आउट ऑफ फॉरेन ट्रेड पॉलिसी, इस सब के थ्रू जो है एक्सपेक्ट करते हैं कि इकोनॉमी को हेल्प करेगा एक्सपोर्ट और इंपोर्ट बढ़ाने में और ट्रेड बैलेंस करने में। तो मेक इन इंडिया इज एन इनिशिएटिव लॉन्च बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ऑन 25 सितंबर 2014। 2014 25 सितंबर को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मेक इन इंडिया प्रोग्राम को लॉन्च किया, एंड टू एनकरेज नेशनल एज वेल एज मल्टीनेशनल कंपनीज टू मैन्युफैक्चर देयर प्रोडक्ट्स इन इंडिया। सिर्फ किस लिए, मेक इन इंडिया मतलब भारत में बनाओ, तो इसलिए इसको किसको एनकरेज करने के लिए, फॉरेन कंपनीज को भी और डोमेस्टिक कंपनीज को भी, कि जो भी बनाना है वो हम यही बनाएंगे इंडिया में। और मेक इन इंडिया इनिशिएटिव आर द मेजर ऑब्जेक्टिव जो थे इसके, वो था जॉब क्रिएशन, भाई जब यही बनेगा तो लोग भी यही के काम करेंगे, जॉब क्रिएशन होगा, एंड स्किल एनहांसमेंट, जो भी लोग काम करेंगे उनके स्किल्स भी अच्छे होंगे। इन 25 सेक्टर्स, 25 सेक्टर, वो 25 सेक्टर कौन से, मैं एक एक करके नाम ले रहा हूं। ऑटोमोबाइल, एविएशन, हमारा जो कहना चाहिए ये एरोप्लेन कहना चाहिए एरोप्लेन से रिलेटेड एविएशन सेक्टर, केमिकल्स, डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग, इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड बिजनेस प्रोसेस मैनेजमेंट, लेदर,
mining, pharmaceuticals, railway, roads and highways, textiles and garments, tourism and hospitality, automobile components, biotechnology, constructions, electrical machinery, food processing, media and entertainment, oil and gas, port and shipping, renewable energy, space and astronomy, थर्मल पावर एंड वेलनेस। तो ये जो था मेक इन इंडिया क्या मुहिम जो चलाई गवर्नमेंट ने, मेक इन इंडिया प्रोग्राम को जो लॉन्च किया 25 सितंबर 2014 में, जस्ट टू एनहांस जॉब क्रिएशन, जस्ट टू द मेन ऑब्जेक्टिव्स वर जॉब क्रिएशन एंड स्किल एनहांसमेंट। 25 सेक्टर में, ये 25 सेक्टर के नाम आपकी बुक में लिखे हैं। सो नाउ वी हैव कंप्लीटेड आवर फर्स्ट सेक्शन ऑफ दिस चैप्टर, द हिस्ट्री एंड हिस्ट्री ऑफ ट्रेड एंड कॉमर्स के बारे में हमने ये सब पढ़ा, और किस तरीके से हमारे एंशिएंट टाइम्स में ट्रेडिंग होती थी, कौन से हमारे ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम था, किसके थ्रू हम ट्रांसपोर्ट करते थे, कौन से हमारे मेजर एक्सपोर्टर इंपोर्टर कंट्रीज थी, क्या हम मंगाते थे, क्या हम भेजते थे, ये सारी चीजें पढ़ी। और हमारी पोजीशन क्या थी प्री कॉलोनियल पीरियड में, कॉलोनियल पीरियड में और उसके बाद। तो इस तरीके से जो हमने फर्स्ट सेक्शन कंप्लीट किया। एंड नाउ इन द सेकंड सेक्शन वी विल सी बिजनेस, कि बिजनेस क्या होता है और बिजनेस कंसेप्ट के बारे में हम सेकंड चैप्टर में पढ़ेंगे। टिल देन, थैंक यू, हैव अ नाइस डे, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी।